वेलकम दोस्तों, तो फिर से वेलकम करते हैं एकदम नई फ्रेश वीडियो में। तो वहीं में बात करूँ तो अगर आप माइक्रोवेव ओवन खरीदने चले तो सबसे पहले आपको ये वीडियो देखना चाहिए। तो वहीं में बात करूँ इस वीडियो में मैं आपको माइक्रो ओवन्स बताने वाला हूँ और ये जितने भी होने वाले वही बात तो अंडर आपको 10,000 के देखने को मिलेंगे और 10,000 से कम भी आपको देखने को मिल जाएंगे। और सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, पहली बार चैनल पे सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना है। इसी वीडियो देखने 99 लोग से मेरी वीडियो देखते हैं, जिन्हें अभी तक सब्सक्राइब नहीं करता है उसे गुजारिश सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स खुला तो दिल खोल के कमेंट कर सकते हैं। तो चलो जान लेते हैं कौन से हमें माइक्रोवेव ओवन्स देखने को मिलते हैं स्क्रीन पे। ये कुछ थे जो आपको देखने को मिलते हैं। वहीं में बात करूँ तो ये आप Amazon और Flipkart से दोनों खरीद सकते हो। वहीं में जो Amazon के तो मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन डायरेक्ट से वहां से क्लिक करके इजीली आप बाय कर सकते हो और Flipkart से भी आप इन बाय कर सकते हो। तो अगर आप कौन सा खरीदने वाले हो कौन सा नहीं खरीदने वाले हो कमेंट बताना और वीडियो पसंद है तो लाइक कर सकते हो, पहली बार मेरे चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर सकते हो। इसी वीडियो देखने कमेंट बॉक्स खुला तो दिल खोल के कमेंट कर सकते हो।